जा रहे हो ना। हर साल की तरह ये साल भी बहुत कुछ सिखा के जा रहा है। कुछ खुशी के पल तो कुछ गम हमारे हिस्से में दे के जा रहा है। कुछ लोग बिछड़ गए इस साल, कुछ नए लोगों से मिलवा के जा रहा है। कुछ अधूरे सपने, कुछ अनकहे किस्से, कुछ वादे पुराने, कुछ इरादे सुहाने याद दिला के जा रहा है। खैर जो भी हो, गुजरते गुजरते ये साल भी बहुत कुछ सिखा के जा रहा है।